राम राम सभी का। हाँ रीना, आप सभी को हमारा चैनल पर स्वागत करूँ। और आप आज इतना बढ़िया मौसम तो इतना ठंडो ठंडो और इतनी अच्छी हवा चली रही थी सुबह सुबह से, आप देख ही सको। मका तो बहुत ही अच्छा लगे, तो मैंने सोचा क्यों नहीं वीडियो की शुरुआत यहाँ से करा प्रकृति से। तो ये देख ही सको, छोटी सी हमारी बालकनी में पौधा और चिड़िया और कोयल की इतनी मीठी मीठी आवाज़ आई रही थी एकासी। और ये बच्ची नहीं थी ना, आज वो मनसा सोमवार को उद्यापन करे तो प्रसाद देना ही थी ना, तो प्रसाद भी आप लोगों को बताऊंगा। तो यहाँ बालकनी में थोड़ी देर खड़ी रही और अच्छी साफ़ सुथरी स्वच्छ हवा को मैंने आनंद लियो। मैंने पौधा न सी थोड़ी देर बात न करी मैंने, और फिर वही अपना डेली रूटीन। और हमारा गार्डन में इतना बढ़िया बढ़िया फूल खिली रहा। अभी ठंडी ठंडी के मौसम चालू ही रहो, तो ठंडी में इतना बढ़िया गुड़हल का, और आप इना फूल न का काई बोलो, हमारा ही तो इनका नीलकंठ बोला। तो बहुत सारा फूल खिली रहा था, तो हाँ तोड़ी लाई और मैंने सोचो अच्छे से इनका सजे दूँ। तो आप देख ही सको कितना प्यारा और कितना सुंदर फूल खिला दी हमारा गार्डन में। एक दिन हाँ तुम आप लोग ना का गार्डन भी ज़रूर दिखाऊंगा। कि गार्डन में फूल था तो हम सब तोड़ी लाई थी, और मैंने खूब अच्छे से इनका सजा दिया था एक बाउल में। और कितना प्यारा लगी रहा। इस तरीके से आप भी अपना घर में फूल न सी सजे सको, जाके कोई आवे तो बहुत अच्छो महसूस होए और घर में अच्छो लगे। तो यहाँ मैंने हम किचन में आई गई थी फटाफट। मैंने किचन में बर्तन वर्तन साफ़ तो कर ही दिया था पहले, तो मैंने सोचा अब इनको फटाफट जमे भी दे वहाँ। और दिन भर आप देखो तो इससे कि काम कभी ख़त्म होते नहीं, तो फटाफट मैंने यहाँ काम निपटे लियो। और इनको भी बाहर फील्ड पर जाने को टाइम हीरो तो मैंने इनको नाश्तो बने इनका खिले दियो तो। और मैंने यहाँ सब किचन की साफ़ सफाई अच्छे से करी ली थी। और ये हमारा किचन अच्छो साफ़ सुथरा होगा। और आपको मैंने बताया था ना कि वो बच्ची ने नीचे मैंने वीडियो में बताई थी, वो आई थी ना, तो ये प्रसाद मका मनसा सोमवार को दई गई थी ना। तो जय हो मनसा सोमवार की। और यहाँ हस्बैंड जी भी तैयार हुआ था, इनको भी जाने को टाइम ही गो था, तो मैंने इनको भी रवाना करी दियो फटाफट। और पूछी रहा था चाबी कहाँ से, जो चाबी सामने टंगी थी, पर उनका कहीं चाबी देखा ही नहीं, तो मैंने उनका चाबी बताई। और वो जा रहा था अब बाहर, और उनको मैंने रवाना कर दिया। और यहाँ जो मैंने बाउल फूलों को सजाए थे उनको भी हम उठेन ले आई, और मैंने अंदर उनका रखी दियो। और आज थोड़ो बारिश जैसा मौसम हुई रहो तो बहुत अच्छो लगी रहो। तो बाहर मारो तो मन ही नहीं हुई रहा था कि अंदर आऊँ, पर फिर घर को काम भी करना था फटाफट। तो ये सब मैं फूल जो मैंने सजाया था नहीं, वो हम ले आई और मैंने यहाँ टेबल पर अच्छा सी रखी दिया। और जो नाश्ता पानी करे तो का बाद जो सामान बचे तो वो भी मैंने फटाफट सब हटे दियो। और जो भी घर को सब कपड़ा इधर उधर रखेल था वो भी मैंने फटाफट सब साफ़ सुथरा कर ही दिया। और आप देख ही सको यहाँ हमारा काम फटाफट ख़त्म हुआ। और आपको वीडियो पसंद आओ तो लाइक शेयर कर जो, फेसबुक को तो फॉलो कर ही लीजो।